जब रेलवे ब्रिज बहने वाला था तभी उसके ऊपर रेल चढ़ाने का निर्णय लिया गया। जबकि ऐसा खतरनाक निर्णय इंजीनियर द्वारा लिया गया हुआ ये था, जब बाढ़ के पानी की स्पीड इतनी ज्यादा थी जो पुल के लिमिट को पार कर गई थी। इसी वजह से पूरा ब्रिज कांपने लगा। हालत यह हो गई थी कि ब्रिज कभी भी टूटकर पानी में बहने लगेगा कि तभी 8,000 टन की ट्रेन को लाकर ब्रिज पर खड़ा कर दिया। पत्थर से भरी ट्रेन का वजन बहुत होने के कारण पुल में हो रहे कंपन बंद हो गए और ब्रिज को ज्यादा मजबूती मिल गई और पुल को बचा लिया गया। यह डिसीजन सही था या गलत, कमेंट में जरूर बताएं।